भाई आराम से रखना। अबे साले ये क्या किया? रुक अभी बताता हूँ। भाई आराम से ऊपर जाना। अबे साले ये क्या किया? आज तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। भाई धीरे धीरे आराम से जाना। अबे ये क्या कर दिया तुम लोगों ने? सालो तुम लोगों से एक भी काम ढंग से नहीं होता। भाई आराम से रख। अबे ये क्या कर दिया? चलो भाई चलते हैं। अबे बहुत गर्म है, पानी डालो पानी डालो। अबे मेरे ऊपर नहीं, गाड़ी के ऊपर पानी डालने बोला था।